एक लालची किसान अपनी मुर्गियों के सारे अंडे खुद खा जाता था और फिर भी भूखा रहता था। भूख लगने पर वह अपने पालतू तोते से रोज खाना लाने को कहता था। एक दिन तोता जंगल से एक जादुई थाली ले आया। किसान ने उसमें एक समोसा रखा और थाली पल भर में हजारों समोसों से भर गई। किसान ने इतना खाया कि उसका पेट दर्द से फूल गया। तोते ने समोसों में एक जादुई दवा मिला दी और किसान ठीक हो गया। लेकिन तोता उदास होकर रोने लगा। फिर किसी ने लाइक सब्सक्राइब नहीं किया।